खुली छ दे ए सभी चा सा सभी एकता खुली दिस दे सभी इनका बनाए दे तान दो को रूलर सोलर भी न दिखे हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल अब दिन सब बाजा से होप कर से फर्स्ट ऑफ ऑल गुड मॉर्निंग दे मैं इधर जोक जाना है ना इधर ब्लॉग लो ऐसे रैंडम ब्लॉग से बट वेरी इंपॉर्टेंट ब्लॉग होले से इधर मैं बोरलेंग्री असम फले मैं जोक जाना से अब दिन सब पे जानी है कार्बी आंगलों ला डिस्ट्रिक्ट भी छुट्टी से तो मैं जना तक तो बोरलेंग्री भी कार्बी आंगलों ला किबा ड्रग सिस्टम फॉलो करे तो इधर मैं इनका जोक जाम दे असम में रास्ता दिखी ना बेसि मन दिखाई ना आया बोरलेंग्री एक छुट्टू तो असम में जगह हुई तक भी इमान भल रास्ता असम गवर्नमेंट बना पाए हमारा बस्ती तो छाड़ दी भी होली भी नागालैंड की दिमापुर को हिमालय रास्ता भी बेसि बिया दिखी है ना तो इधर इधर मोला बैक टाप दिखी है ये तो बोरलेंग्री हाईवे है दे मानुला 4 लेन to 5 लेन निश्चित है सो तो मशीन मान डाउन मशीन बा इनका बनाए दे तान दो को रूलर सोलर भी न दिखे इनका ला डाउन मशीन बा इनका रास्ता बनाए और रास्ता लगा थिकनेस भी मैं दिखाई दो सभी हमारा नागालैंड की तो इनका ले पाई देना अलगटा हुआ सभी तान रास्ता बनाए सभी मान भाव सभी तो मस्तु तो इनका मस्तु बना लो रास्ता बिया फट कि ना बिया हो सभी ये तो बनाए नहीं ना बना भी इनका लाइन इनका दाकी मारता इतनी भी क्या पर्पस करना बना हो सभी मान भरा से ना बनाए सभी सभी मान लगा हाईवे तो सभी तो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो इतनी भी फिनिशिंग दी माटी फिलअप करना यदि गास खेलना काउले इसने की मिडल दे एक कार्बी आंगलों ही है ना कार्बी आंगलों देखो तो ये मशीन से रास्ता बनाते समय उसके ऊपर में रोलर ट्रैक्टर नहीं जाता है ना ये से काम चलाता है ये किसके लिए अब अच्छा लेकिन यहाँ पे ये सामान तमान जो गिट्टी सिटी ये सब तो ये से गिराता है ना इससे गाड़ी से लेता है हाँ आगे तरफ फैला देता है अच्छा और ये तो सिर्फ लेवल करता है इसे हाँ और सेटिंग के लिए ओ गाइस सभी अलग गाड़ी पर तहन सामान तमान इधर गिराई बालू गिट्टी सिटी खान रास्ता बनावले इतु लगा ऊपर इतु बाहे फिलअप करके मान बड़ा रास्ता बनाना है और बाबू ये किस चीज़ के लिए काटता है ये रास्ता ऊपर में और गाड़ी स्लिप नहीं होने के लिए सभी गाड़ी स्लिप ना होने तक भी था इनका सभी रास्ता बना भी सीधा पब्लिक लाइक सेफ्टी नहीं मिले सभी तो इनका भाव बना काटने मान भाव बनाना है बेसि एक हेवी रास्ता से बट स्टिल इमान तक मसू नली भी हो जाओ इमान तक खोली भी हो जाओ बुसी रास्ता होली भी बुसी के रास्ता इमान दिखी है मन तक पतला बनाए फारो पानी गिरले तो 1-2 महीना भी नहीं ना तो पूरा जाएगा और गाइस अपने इधर सभी ये तो काटा काटी लगा दाकी नहीं इधर जगह भी काटी ऐसे इधर प्रोसेस ऐसे कि काटी ऐसे तो मशीन तो इधर ऐसे सभी मान था लगा ब्लेड है ऐसे इधर ऊपर लगा रोटेट को पंखा तो इधर सभी इधर को ना itu generator nih ini kan ada steering biasa biasa sorry abis heavy aja deh guys sorry ini gas deh itu berkate और साइड पे itu biasa itu भी छोटा एक मिनी गाड़ी निश्चित है मिनी व्हीकल तेल गिरी निश्चित भी लगी है सभी itu भी काटी बोले ऐसे ini gas deh गाड़ी हंडो नीचे पार्ट काटी से ऊपर पार्ट काटा नहीं तान ऑलरेडी लाइक काटना है ना से इतना ताते काटा शुरू करो और असम ना रास्ता तो बना भी तान इनका रखी सभी अमान केक बेक करना केक खान पैकिंग करनी ना रास्ता भी पूरा बनाए खत्म होने सभी तो खाली बनाए नहीं ना खत्म हो भी तान बस्ता पूरा कवर करना इमान भाव रखी ना से अनबॉक्सिंग गुसाओ दे इधर खुली साओ दे ये सभी चा सा सभी एक खुली दिस दे सभी इना मान भाव ना तान पैकिंग कर दे सभी और ये भी पूरा बस्ता पैकिंग कर दिसे कि कारण इनका बंद कर दिसे कब नापाय हमें क्या एक पर्पस थको तो तान इनका रखे नेक्स्ट डे आमान दिखी आसे सभी ये मेजर रिवर हम भी नाई दे हमें तहन इमान हेवी लगा ब्रिज बना आमान दिखो पासे सभी नीचे तो पूरा लोहा लगाई ना इंस्टेड ऑफ बैम्बू ऊपर भी रोड खान और साइड भी आमान ब्रिज इतना जॉइन कर सब तहन ये बना भी दिखी आसे इतना आमान साइड सब ये ब्रिज की कारण बना ला आसे ऑफकोर्स ये अलग डाउन पार्ट है बट स्टिल एंड सभी ये डाँगर नदी आसे भी ना छोटू एक नाला आसे दे तो ये तहन होम पाइप पर ढालेगे ना जिन्हें तिने एडजस्ट कर सभी
ডাঙৰ লাতে নালা চালা থকা বি নহয় এনেকুৱা ছোটো একটা নালা আছে বাট ষ্টিল দেন ব্ৰিজটো ইমান হেভি চাবি নিচে পৰা এনেকুৱা বনাই কিনে আছে চাবি এইটো তাহান ডেইলি more than 30-40+ লগা লেবাৰ খান ইয়াতে আৰু মিস্ত্ৰী খান তাতে নহ'লে ইঞ্জিনিয়াৰ খান তাহান মিলি কিনে ইয়াতে জলদি খতম কৰিলে কাম কৰিছে চাবি আমাৰ খানটো বস্তিকে এতিয়া তাক বেম্বু লগা ব্ৰিজ চলাই আছে বুলি আসামটো ইমান ছোটো জেগা একটা হৈ কিনে তাক ইমান একটা ছোটো নালাগে ইমান হেভি এইটো তাহান এনেকুৱা ব্ৰিজ উঠাই দিলে আমাৰ দেখাব পাইছে এইটো বা আমাৰ এইটো একটা চিজটো লাৰ্ণ কৰিব লাগে শুনা মই এইটো লগা ব্ৰিজ লগা ক্লিপ দেখাই দি আছে তো গাইজ কোৱা নিচিনা মই এতিয়া আসাম লগা Borlengri জাগা দি আছে তাহান লগা হাইৱে বনাই থকা না জাগা ছোটো হ'লে ৰাস্তা ইমান ভাল বনাই কিনে আছে তো আসাম লগা গভৰ্ণমেণ্ট খান কিলে এনেকুৱা পাৰি আছে না এইটো চাই দিবি গুৱাহাটী এনেকুৱা ইমান মস্তি নহ'লে পাতলা হ'লে বনালে কিমান ভাল হ'ব ৰাস্তাত থাকি সকলে ডেভেলপমেণ্ট আহিব এইটো কাৰণে আজি মই এইটো ৰাস্তা দেখি না বেছি একটা মন দেখাই না আপুনি যদি দেখাই দিব না লোৱা ভিডিঅ' আছে তো কোৱা সময়তে গলতি কৰি দিলে মাফ কৰি দিবি আৰু এনেকৈ এইটো ভিডিঅ'টো আপুনি চাই না খুচি পাইছে আমাৰ খান নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্ট বনাব লাগে না ভাবি নাছিলে আপুনি প্ৰায় এইটো ভিডিঅ' শ্বেয়াৰ কৰি দিয়ে কথা এইটো কথা কয় না আজি লগা ভিডিঅ'টো আপডেট দিয়া নিচিনা আৰু মৰ্ণিং লগা আমি সেনেকৈ খবৰ দিয়া নিচিনা এইটো কথা কয় না নেক্সট ভিডিঅ'বিলাক বহুত ইমান ষ্টেচন